Hi everyone, this video we're discussing 7 ways to make money in college, and these are all ways I used to make money back from 2014 to 2018. I did my computer science and engineering from IIT Roorkee, and wahan pe I learned these are the ways that people sort of use to pay off their college fees. I'll be sharing the places I made money from and how much I made in college, and today, considering the market has grown a lot, how much you can make by doing one of these 7 things. So with that, let's get right into the video. The first one, most important one, and probably the most relevant, and the place jahan pe paisa matters less, learning will matter more, would be open source programs. So isme sabse upar aata hai Google Summer of Code. If you're a girl, then isme aata hai ek outreachy karke program. In dono mein, all you have to do is contribute to open source, get into that program, and yes, there is a little bit of luck involved. Kahi bar aise logon ka ho jata hai jisme organization koi aur contribute hi nahi kar raha hota. Kahi bar koi organization mein itna zyada competition hota hai ke everyone tries and then even good people are not able to make it. But if you hedge your bets correctly and you apply to multiple organizations, tumhara ek na ek jagah to ho hi jayega. And this place, I used to pay pretty well back in college. I did it twice. In my third semester, which is my second year, I made $5,500 because at that time Google used to pay much more. And then they took purchasing power parity into consideration. I mean, back then they started paying $1,500 for the second year, which was like, especially once you've made $5,500. But now I think they pay $2,600 or something like that, which is not too bad for like a remote 2-month internship. So I'd say, again, isme paisa piche hai, learning aage hai. Choose the right organization and the open source profile that you build from here and the learning that you have from here and maybe even a job opportunity jo yahan se nikal jaye, super valuable, much more valuable than the money. That's the first way. Let's move to the second one. The second one is tutoring. So ab ye bahut counterintuitive ya ajeeb sa sound karega ki kya padhaye. To JEE nahi padhana hai. If you want to get into tech and grow, to usko piche chhod do. Forget physics, chemistry, maths. And ab padhani hai coding. पर कोडिंग किसको पढ़ाओगे? आसपास के लोग तो पैसे देंगे नहीं तुम्हारे दोस्त लोग. तो द बेस्ट वे इज़ टू टीच समवन इन द यूएस और सम प्लेस एल्स. देयर इज अ प्लेटफॉर्म कॉल्ड चेग दैट आई यूज टू यूज. वहाँ पे ऐसा होता है कि कॉलेज स्टूडेंट्स एंड उनको क्या होता है, हमारी असाइनमेंट कर दो. उनको या तो आती नहीं कंप्यूटर साइंस, या फिर अ लॉट ऑफ पीपल टेक कंप्यूटर साइंस डिग्रीज और कोर्सेज और डिप्लोमाज हियर जस्ट फॉर द सेक ऑफ इट. तो उनसे असाइनमेंट्स भी नहीं होती है एंड देन दे ऑफलोड देयर असाइनमेंट्स टू अस पीपल इन इंडिया. एंड यहाँ पे अगेन दे पे चेग $40 एन आवर, यू गेट $20 एन आवर, विच इज़ प्रिटी गुड. मतलब अगर तुम मेरी मेल हिस्ट्री देखो, व्हेन आई केम टू नो अबाउट दिस, आई वाज प्रिंटिंग अराउंड 50,000 टू 1 lakh अ मंथ, विच इज़ नॉट टू बैड इन कॉलेज. एंड दे आर अ लॉट ऑफ पीपल रश टू दीज प्लेटफॉर्म्स एंड फिर इनका फिल्टरिंग क्राइटेरिया बहुत हाई हो गया. ऑल्सो दे डोंट लाइक कि तुम असाइनमेंट करो किसी की कॉलेज में. दे वॉन्ट इट टू बी लाइक ऑर्गेनिक टीचिंग एंड दैट्स नॉट रियली वर्थ इट. उसमें तुम्हें एक घंटा किसी के साथ एक्चुअली ट्यूटर करना पड़ेगा, तब तुम्हें $20 मिलेंगे. असाइनमेंट्स में यू जस्ट दे गिव यू एन असाइनमेंट एंड यू से कि इसमें मुझे 3 घंटे लगेंगे. यू फिनिश इट ऑफ इन 20 मिनट्स एंड you give it to them. So overall ROI pretty good, and in college pretty decent way to make money. Another one that's recently popped up is called Schoolie, which pays you around $20 to $25 an hour, which is also not too bad. Moving on, the third one is hackathons and coding competitions. So I won a lot of hackathons back in college, but my hackathons did not pay as well. So this is Microsoft Code Fundu, which paid I think 4,000 rupees per participant. So we were 4 of them. So but it felt really big to me back then. Matlab us time pe to mummy 4,000. But now there are bigger hackathons. Web3 में तो कुछ ज़्यादा ही बड़ी होती हैं and prizes can range from 50,000 rupees to too many lakhs. Again, it's difficult to crack those from college because बहुत experienced लोग भी कर रहे होते हैं. But either way, there are hackathons out there जहाँ पे, see, the reason for companies to do hackathons is either उनको talent scout करना होता है या फिर अपनी protocol, they want कि someone uses my protocol. They have written like Web3 में ऐसा होता है कि protocols. Web2 में भी there are a lot of SaaS companies and they want usage on their SaaS products. तो वो hackathon निकाल देते हैं कि build something cool with it with the hope कि something good comes out of it. Never does. Hackathons are always you build something and then after you get the money or you lose, you sort of, the project fades away. But for you as a student, pretty good, decent way to make money. And for companies also, like, unko thodi usage mil jati hai, they're pretty happy with it. And I'll link in the description a few hackathons that I feel might be worth your time. And also, you might be able to make some money from it. I don't think a lot of learning happens in hackathons because it's like a startup. You have 48 hours or like a week to build everything. So you will build a very janky product, most probably. And when you build janky products, if it's something new you're learning, then yes, you learn something. If it's something you already know, then you're just applying your knowledge to build something scrappy. To usme you might not learn much, but the money isn't bad, so worth a shot. The next one is freelancing. So now avenues have opened up much more. Now people from the US hire very often from India. Back then, 2014 to 2018, ya to they did not, or mujhe pata nahi hota tha. So
आई डिड नॉट गेट US क्लाइंट्स, बट इंडिया में मुझे लोग मिल जाते थे. तो लॉट ऑफ दीज वर सीनियर्स जो अपना स्टार्टअप कर रहे होते थे, उनको थोड़ी हेल्प चाहिए होती थी. लॉट ऑफ दीज वर पीपल आई मेट, मोस्ट ऑफ दीज आर स्टार्टअप पीपल ओनली, कि हाँ दे वॉन्ट अ वेबसाइट बिल्ड और दे वॉन्ट अ सिंपल प्रोडक्ट बिल्ड. यहाँ पे देयर इज स्कोप फॉर एक्सप्लॉइटेशन, तो उससे बच के रहना. आस्क देम टू पे अप फ्रंट थोड़ा. अगर बंदा अप फ्रंट भी 30% नहीं दे रहा, देन मोस्ट प्रॉब्ली ही माइट डिच आउट एट द वेरी एंड. तो जस्ट कीप योर कॉर्नर्स कवर्ड एंड या जस्ट गेट वेबसाइट बना दो, ये बना दो, वो बना दो टाइप प्रोजेक्ट. द गुड थिंग हियर इज यू लर्न ऑल्सो थोड़ा थोड़ा, इफ इट्स समथिंग यू हैव नेवर डन बिफोर. And you make like, I mean, I made like 15,000 rupees for a landing page, which was, again, college mein, not too bad. And if there is a new field that you want to learn about, then toh, this is the best way to get paid while learning that field. So find a random senior jisko kuch dimag mein idea hai ki haan, let's make AI-based weddings. And then just tell him ki sir, ye main bana dunga. And then learn about AI, learn about how you can apply that in the marriage space, या जो भी उसको बनाना है. एंड द गुड थिंग हियर इज यू गेट पेड एटलीस्ट समथिंग फॉर लर्निंग दिस न्यू टेक्नोलॉजी, विच इज़ ह्यूज. आई थिंक मैंने भी रिडक्स इसी तरीके से सीखी थी. अ क्लाइंट आस्क्ड मी कि हाँ तुम्हें रिडक्स आता है? आई वाज लाइक यस यस बिल्कुल आता है. देन ही वाज लाइक ओके हाउ मच कैन यू बिल्ड इट फॉर? आई सेड अ वेरी लो बॉल नंबर. ही वाज लाइक कूल डू इट. एंड देन आई स्टार्टेड टू लर्न रिडक्स एंड अप्लाइड इट ऑन हिज प्रोजेक्ट. तो वेरी गुड वे टू लर्न वाइल यू अर्न अ न्यू टेक्नोलॉजी इज फ्रीलांसिंग. तो या आई सेड कीप डूइंग दिस अंटिल यू बिकम प्रीटी गुड एट इट, देन मूव ऑफ टू US क्लाइंट्स. डोंट लाइक स्टे इन द इंडियन पूल और लाइक फाइंड बेटर इंडियन फाउंडर्स हु यू नो पे वेल. द नेक्स्ट वन इज बग बाउंटी प्रोग्राम्स. तो मैंने कॉलेज में, आई मीन आई न्यू अ फ्यू सीनियर्स हु वर प्रिंटिंग मनी यूजिंग बग बाउंटी. दे गॉट देयर बाउंटीज एक्सेप्टेड इन कंपनीज लाइक गूगल एंड मेटा. तो इतना तो मुझसे नहीं हुआ था. आई डिड अप्लाई फॉर अ फ्यू वल्नरेबिलिटीज इन गूगल, बट दे वर इवेंचुअली नॉट वल्नरेबिलिटीज, दे वर जस्ट द वे द protocol was written. So I never actually got paid for a bounty program, but I know the people who did made a lot of money. तो इसमें हैकर वन करके एक नया प्लेटफॉर्म है, एक बग क्राउड करके आई थिंक. इन दोनों में ऐसा होता है कि यू सॉर्ट ऑफ मेक योर वे अप एंड देर आर लॉट ऑफ इंडियन बग बाउंटी हंटर्स दैट बेसिकली फाइंड वल्नरेबिलिटीज इन दीज बिग कंपनीज. आजकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है, वेब थ्री में भी बहुत इंपॉर्टेंट है. सोलाना में, ओपन सी में लॉट ऑफ पीपल हैव फ्रॉम इंडिया हैव फाउंड वल्नरेबिलिटीज एंड मेड प्रीटी डिसेंट. या दिस इज ऑल्सो प्रीटी गुड फील्ड. ये थोड़ी अलग हो जाती है जनरल सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट से. तो आई सीन मोस्ट पीपल जो इसमें जाते हैं फिर वो इसी में रहते हैं, प्रॉबली फॉर द गुड, बिकॉज यहाँ पे पैसा बहुत होता है. कंपनीज इन्वेस्ट वेरी हैवली इन सिक्योरिटी एंड इट्स अ वेरी नाइस इंसेंटिवाइजिंग मैकेनिज्म. देर इज अ बग इन फेसबुक्स कोड दैट इफ इट्स एक्सप्लॉयटेड दे विल लूज मिलियंस. हैंस इफ यू रिपोर्ट दैट तुम्हें कुछ उसका पोर्शन मिल जाता है, विच इज सब्सटेंशियल. वर्सेज इफ यू आर डूइंग यू नो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, नथिंग टू बिग विल गेट मिस्ड आउट. या फिर तुम इतना इस लेवल पर कॉन्ट्रीब्यूट नहीं कर पाओगे जिस लेवल पर तुम कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हो इफ यू फाइंड अ बग इन दीज कंपनीज. वेब थ्री में इफ यू फाइंड एन एक्सप्लॉइट इन अ कॉन्ट्रैक्ट दैट कैन बी ह्यूज. यू गेट इंसेंटिवाइज रियली वेल. द इंसेंटिव्स आर वेरी वेल अलाइंड बिकॉज इफ यू डोंट रिपोर्ट दैट बग यू विल एक्सप्लॉइट दैट बग एंड देन दैट विल कॉज अ लॉट ऑफ लॉसेज टू दीज कंपनीज. तो दे मेक श्योर के दे पे वेल. दे डोंट वॉन्ट टू यू नो लो बॉल वंस एंड देन नेक्स्ट टाइम तुम्हें वल्नरेबिलिटी मिलेगी तुम एक्सप्लॉइट कर लोगे. तो इफ यू कैन बग बाउंटी प्रोग्राम्स द बेस्ट थिंग लाइक टॉप ऑफ द वर्ल्ड. द नेक्स्ट वन इज नॉर्मल इंटर्नशिप्स. तो मैंने की थी इन अमेजॉन. अमेजॉन यूज टू पे लाइक 40K rupees अ मंथ. आई थिंक दे पे लाइक 1 lakh नाउ. प्रीटी डिसेंट. आई थिंक एक बार कर ही लेनी चाहिए. मतलब इफ यू आर इन कॉलेज सॉर्ट ऑफ एक्सप्लोर एंड वन ऑफ द थिंग्स टू एक्सप्लोर इज बिग टेक. तो अमेजॉन हो गया, गूगल हो गया, आजकल तो मतलब लोग मेटा में भी जा रहे हैं मतलब लंदन में इंटर्न करने. तो आई वुड से आई मीन अगेन नॉट अ लॉट ऑफ मनी. लाइक 1 lakh 1.5 lakh कितना होता है. फाइनेंस कंपनीज में लाइक पे अ लॉट मोर, बट अगेन वट एवर यू आर मेकिंग फॉर लाइक 2 to 3 months. तो इट वोंट क्रिएट अ सब्सटैंशियल इम्पैक्ट इन योर नेटवर्थ. बट तो ऑलवेज चूज विथ लाइक अ बेटर कंपनी ओवर मनी हियर. बट दिस इज ऑल्सो प्रीटी खुशी वे टू मेक मनी बिकॉज बिग टेक में यूल वन एक्सप्लोर एवरीथिंग. यूल बी लाइक द स्टैंडर्ड फुल टाइम एम्प्लॉई एंड तो यूल गेट ऑल द पर्क्स लाइक फ्री फूड एंड मसाजेस सो ऑन एंड सो फोर्थ. प्लस यू विल मेक मनी एंड ऑल्सो यू हैव दैट स्टैम्प इन योर रेज्यूमे विच ऑलवेज हेल्प्स. अगर तुमने गूगल में, फेसबुक में, कहीं पर भी एक बार नौकरी करी है, सुपर हेल्पफुल आई थिंक. स्पेशली लाइक वर्किंग रिमोटली इट विल हेल्प कि हाँ मैंने गूगल में काम किया हुआ है. देन पीपल फ्रॉम द US विल लाइक ठीक है, गूगल वॉज प्रॉब्ली स्मार्ट इनफ टू हायर दिस पर्सन, मे बी वी शुड गिव दम अ शॉट. तो ऑलवेज गुड टू हैव अ बिग टेक ठप्पा ऑन योर रेज्यूमे एंड ऑफकोर्स मेक सम मनी ऑन द साइड एज वेल. दैट्स प्रीटी कूल. लास्ट वन इज प्लेसमेंट. तो ये मैंने इसलिए रखा है क्योंकि आई सॉ इन कॉलेज. सो ऐसा होता है यू गेट प्लेस्ड एंड अ लॉट ऑफ टाइम्स यू आर प्लेस्ड इन दिसंबर. यू हैव 6 more months. पीपल कीप इंटरव्यूइंग फॉर मोर एंड मोर कंपनीज. माइट नॉट इवन जॉइन द कंपनी दे गॉट द ऑन कैंपस ऑफर फ्रॉम. तो अ लॉट ऑफ टाइम्स कंपनीज पे यू मनी अप फ्रंट कि हाँ तुम आ जाना मे में, ये लो तुम्हारा जॉइनिंग बोनस अप फ्रंट 1.5 lakh 2 lakh rupees. द रीजन दे डू इट इज इफ योर जॉइनिंग बोनस इज 3 lakh rupees पोस्ट टैक्स यू विल गेट 2 lakh rupees. तो उन्हें तुम्हें 2 lakh ही देने पड़े. बट इफ यू जॉइन अनदर कंपनी यू हैव टू रिटर्न
the complete 3 lakh to the company, and then eventually your taxes will sort of, you get the 1 lakh from your tax returns. So it becomes a very tedious process. So a lot of companies do this. They push out their joining bonuses early, even when you're in college, just to make sure that you eventually join them. So be a little cautious here. But if you're sure you want to join this company, get that money in college and go for a foreign trip, whatever, because it's your last semester. Iske baad, God knows where you will be. Main bhi gaya tha Malaysia mein final semester mein, even though I wasn't really paid by the company I was joining. I know a lot of friends were, jinko 1.5 lakh, 2 lakh college mein hi mil gaya tha. So their college final semester was like pretty chill compared to ours. But the downside is now you have to join that company. तो थोड़े गोल्डन हैंडकफ्स टाइप हो जाते हैं. बट इफ यू नो यू आर गोइंग टू जॉइन दिस कंपनी, देन माइट एज वेल गेट द मनी इन द फाइनल सेमेस्टर एंड एंजॉय. सो कूल है दिस. दीज वर द सेवन वेज आई मेड मनी. अगेन आई हैव सीन कॉलेज में यू रन बिहाइंड मनी अलॉट, विच इज़ फेयर. बट आई कैन टेल यू दिस, 2 to 3 ईयर्स आफ्टर वर्किंग यू विल रियलाइज कि मतलब मनी इज़ देयर टेक में, डोंट वरी अबाउट इट. अभी के लिए फोकस करो अपनी स्किल्स पे, एंड ऑफ कोर्स पैसा बन जाता है बीच में. इट हेल्प्स. वी आर ऑल फ्रॉम मिडिल क्लास फैमिलीज, मोस्ट पीपल फ्रॉम दिस कॉलेज हैव सीन, फ्रॉम दिस चैनल हैव सीन. So doesn't hurt to make money as long as you're learning and not getting exploited. So keep that in mind. With that, let's end the video. I'll see you in the next one.